जाता है, किसके स्वागत सत्कारों को ये थाल सजाया जाता है। भगवान कन्हैया पूछने लगे, मैया आज ये क्या तुम बना रही हो, किसके स्वागत के लिए बना रही हो? मैया यशोदा तो नहीं बोल पाई, लेकिन एक रोज ब्रज में हुआ ग्वालों का त्योहार और इंद्रदेव को पूजने चले सभी नर नारी पूजन करने चले हैं। भगवान कन्हैया ने यशोदा तो चुप ही रही, बोले बाबा नंद और तुम्हें नहीं मालूम है, बोले कान्हा हे कन्हैया तुम्हें नहीं मालूम है, इंद्रदेव का पूजन करने चलेंगे सभी लोग। मैया कन्हैया बोले, मैया जब दुनिया बड़ी बेढंगी है। कैसी? सुनो मैया कैसी बेढंगी है कि अगर कोई अबे भिखारी आए जाए या कोई ढोंगी आए जाए, बाबा जा कह दे कि अम्मा, माताएं बहनें बहुत जल्दी एकदम बहक जाते, अम्मा तुम्हारे घर में बहुत कम से कम सोनों को कल सा गड़ो है, मैया तुम अपनी बिटिया को मुड़ काट दी। तो मैया कटवाई दी। ऐसी ऐसी मैया हैं, पिछली 2-3 सालें हो गई, ठटिया के पास में एक मैया ने अपना मुड़ कटवा दिया, बिटिया बलि चढ़ा दी धन के चक्कर में। तो माताएं बहनें इतनी भोली है कि इन्हें जो कोई आए जाए तो इतनी झांसे में आ जाती हैं। अगर सेवा करनी है तो 3 सेवा कर लो, कोई सेवा न करो। हम बताए, गंगा नहाने गई, दिल की कोठरिया साफ नहीं, प्यारे गंगा नहाए का हुई। गंगा रोज नहाओ, लेकिन दिल की अगर कोठरिया साफ नहीं है, सास ससुर